लेकिन उस वक्त हम ऐसे दो राहें पर खड़े थे जहाँ हमें अपने पापा की जिंदगी और तुम्हारे प्यार में से किसी एक को चुनना था। हमारे बीच जो कुछ भी था उसे भूल जाओ, वो गुजरा हुआ कल था। मुझे तो आज एहसास हुआ है कि मैं जिंदा क्यों हूँ।